अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ चपली कबाब की रेसिपी। मैंने चिकन कीमा ले लिया, ये सारे सूखे स्पाइसेस ले लिए, बारीक कटे हुए प्याज, टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट और एक अंडा, इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया। उसके बाद इसे कबाब के शेप दे देंगे और इसे सरसों के तेल में पकाएंगे। आप चाहे तो नॉर्मल तेल भी यूज़ कर सकते हो। और गैस की आंच को धीरे रखेंगे और इसे इस तरह से फ्राई करेंगे। देखिए बिल्कुल परफेक्टली बन के तैयार है। ऊपर से नींबू का रस छिड़काइए और इसे एंजॉय करिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।